एक सवाल है, एक नाव धारा की दिशा में 3 घंटे में 18 किलोमीटर चली, जबकि शांत जल में नाव की चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटे है। तो धारा की दिशा में चाल ज्ञात कीजिए। ऑप्शन ये दिए गए हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन होगा, धारा की दिशा में नाव की चाल 18 किलोमीटर है 3 घंटे में, तो 18/3 यानी 6 किलोमीटर प्रति घंटे। तो शांत जल में नाव की चाल यहाँ पे दिया गया है 5 किलोमीटर प्रति घंटे। अब दोनों में क्या करना है, एक ही डायरेक्शन में है तो यहाँ पे क्या करेंगे, घटा देंगे। 6 - 5 तो बराबर कितना हो जाएगा, 1 किलोमीटर प्रति घंटे। ये इसकी चाल है। ऑप्शन यहाँ पे ए है, 1 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जो है चल रही है। तो दोस्तों, इस तरह से वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल पंकज एडुटेक को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं इस तरह से वीडियो इन फ्यूचर में पाने के लिए।